धन्य। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا ونبينا وشفينا المذنبين ورحمت للعالمين وابو القاسم محمد محمد واجل فرج. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا محافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. بسم اللہ الرحمن الرحیم قال امام صادق علیہ السلام رحم اللہ من احیا امرنا صلوات محمد صلی علی محمد و آل محمد. حاضرین مجلس السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام حمد و تعریف اس پروردگار عالم کے لیے جو اس کائنات کا پیدا کرنے والا ہے, جو ہم سب کا رازق ہے, جو ہم سب کا مالک ہے. تعریف اس خداوند عالم کی کہ جس نے ہماری ہدایت کے لیے نبیوں کو بھیجا, نبیوں کے بعد امامت کا سلسلہ باقی رکھا اور قرآن جیسی عظیم کتاب کو ہماری ہدایت کے لیے بھیجا. امام علیہ السلام کی اس حدیث سے کہ جس میں امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خدا کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اس جگہ پر جہاں پر ہمارے امر کو اجاگر کیا جاتا ہے. اس امام علیہ السلام کی حدیث سے آج ہماری تیسری گفتگو اور آخری گفتگو ہے. عزیزان محترم, کیونکہ میں نے وعدہ کیا تھا کہ آخری مجلس میں پیروں کے ورم کے لیے ایک عمل بتاؤں گی, سوجن, پیروں میں جو سوجن آ جاتی ہے اس کے لیے ایک عمل, بس اپنے وعدے کو پورا کرتے ہوئے پھر اپنی گفتگو کو آگے بڑھاؤں گی کہ آج عورتوں میں خصوصی طور پر سوجن کا بہت زیادہ پرابلم ہے. کسی نہ کسی وجہ سے کچھ ایج کے بعد عورتوں میں پیروں میں سوجن کا پرابلم آ جاتا ہے, کسی کو بلڈ پریشر سے, کسی کو تھائرائڈ سے یا ویریکوز, بہت سارے ریزنز ہوتے ہیں. ڈاکٹر سے کنسلٹ ضرور کرنا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دوا کے ساتھ یہ دعا قرآن مجید کی آیت کے ذریعے سے انشاءاللہ پروردگار عالم تمام ایسے مریضوں کو خدا شفا عطا کرے. سورہ حشر قرآن مجید کا چھوٹا سا سورہ ہے, 24 آیتیں ہیں اس میں. اس میں سورہ حشر کی آخری 3 آیت, لاسٹ 3 آیت سورہ کی, 22 نمبر کی آیت, 23 نمبر کی اور 24 نمبر کی, 24 آیتیں ہیں اس سورے میں کل ملا کر. اس میں آخری 3 آیت, یہ 3 آیتوں کو پڑھ کر جہاں سوجن ہے وہاں پر دم کر دیا جائے. روزانہ, کوئی ٹائم نہیں ہے کبھی بھی, آپ کو جب بھی ٹائم ملے, نماز ظہر کے بعد یا نماز صبح کے بعد, مغرب عشاء کے بعد, جب بھی دن میں کسی بھی وقت سورہ حشر کی آخری 3 آیتوں کو پڑھ کر دم کر دیا جائے.
इंशाल्लाह परवरदिगार आलम कुरान मजीद की इस आयतों की बरकत से शफा अता करेगा। और ये तीन आयतें इतनी ज्यादा मुफीद है क्योंकि इंशाल्लाह जब आप पढ़ेंगे ना आप देखेंगे कि उसके अंदर अल्लाह के नामों का जिक्र हुआ है, अल्लाह के नाम है, बहुत सारे नाम है इन आयतों में। तो ये तीन आयतें सुजन के लिए भी बेस्ट। दूसरा हमारे पांचवे इमाम अलैहिस्सलाम बयान करते हैं कि ला सल्लल्लाहु मोहम्मद, पांचवे इमाम ने सुजन के लिए बताया। छठे इमाम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि किसी भी बीमार को, कोई बीमार है उस पर ये तीन आयतें पढ़कर दम कर दो, परवरदिगार आलम शफा अता करेगा। उसी तरह से फिर आगे रिवायत में बताया गया कि अगर हाफिजा कवि करना है, यानी हाफिजा यानी अकलमंदी बढ़ानी, होशियारी बढ़ानी है, होता है कुछ बच्चों के लिए माएं कहती है कि हमारे बच्चों के हाफिजे कमजोर है, या कुछ उम्र के बाद लोग आकर शिकायत करते कि अब उम्र हो गई तो याद नहीं रहता, याद शक्ति कम हो गई है, उसके लिए भी कहा गया कि हाफिजे के लिए सूरह हश्र की आखिरी तीन आयतें लिख कर पानी में दम करके उस पानी को पिला दिया जाए, सॉरी लिख कर उसको धोकर वो पानी बच्चे को बड़े को जिसके लिए भी याद शक्ति का प्रॉब्लम है उसे पिला दिया जाए। तो परवरदिगार आलम उस इस कुरान मजीद के आयत की आयतों की बरकत से खुदावंद आलम हाफिजा कवि करता है। तीन आयतें लिखना है, लिख कर धोकर पिला देना है, कोई भी हो बच्चा बूढ़ा जिसको भी याद शक्ति का प्रॉब्लम है, याद नहीं रहता है, बेस्ट चीज है ये। तो आप किसी चीज से पानी से भी लोग लिखते हैं, कुछ लोग केसर से लिखते हैं, जैसे आप लिख सके या किसी के पास लिखवा ले तो लिखवा कर धोकर उसे पी लिया जाए। तो यहाँ याद शक्ति के लिए भी बेहतरीन आयत है, पैरों के वर्म के लिए भी ये बेहतरीन आयत है, और किसी भी बीमार के ऊपर भी ये पढ़कर दम कर दिया जाएगा तो परवरदिगार आलम इंशाल्लाह शफा अता करेगा। तो मेरे वादे जो थे तीन दिनों के वो इंशाल्लाह कम्प्लीट हो गए हैं। आइए हम आगे बढ़ते हैं बीबी की जिंदगी की तरफ। इमाम ने कहा कि खुदा की रहमतों का नुजूल होता है जहां पर हमारा अम्र उजागर होता है। यहां पर अहले बैत की बातें होती है, अहले बैत का जिक्र होता है, खुदा की रहमतों का नुजूल हो रहा है, फरिश्ते हमारी दुआओं पर आमीन कहते हैं और खुदा हमारी दुआओं को कबूल करता है। तो जिदान मोहतरम शहजादी के नाम का ये फर्श है, जरूर अपनी अपनी हाजत शहजादी के गम में जब आंसू बहे तब मांग लेना। अजीजान मोहतरम आज बीबी की जबानी हमें अपना जायजा लेना है कि बीबी ने हमारे लिए क्या कहा। हम और आप कहते हैं ना कि हम शिया है, हम अली के शिया है, लेकिन आइए बीबी क्या कहती है शियों के बारे में, अहले बैत के चाहने वालों के बारे में। एक वक्त रसूल अल्लाह किसी वजह से मदीने में मौजूद नहीं थे, कुछ काम से बाहर गए थे मदीने से। एक शख्स मदीने का रहने वाला, उसके दिल में एक सवाल पैदा हुआ। एक मर्तबा उसने कहा कि मुझे ये सवाल है लेकिन रसूल अल्लाह मौजूद नहीं है। उसने अपनी बीवी से, अपनी जौजा से कहा कि क्योंकि रसूल अल्लाह नहीं है तुम जाओ दुख्तरे रसूल के पास, फातिमा जहरा के पास जाओ, और मेरा जो सवाल है तुम फातिमा जहरा से पूछ कर आओ, क्योंकि रसूल से पूछू या रसूल की बेटी से पूछू बात दोनों एक ही है, जो रसूल का जवाब होगा वही फातिमा जहरा का जवाब होगा। एक मर्तबा ये उसकी जौजा अपने शौहर का सवाल लेकर चली, बीबी के पास आई, बीबी से आकर कहा कि बीबी मेरे शौहर ने एक सवाल पूछने के लिए भेजा है। कहा बीबी ने कहा बताओ क्या सवाल है। आने वाली कह रही बीबी मेरा शौहर पूछ रहा है कि आपका जो शिया है, आपके जो शिया है उनकी खुसूसियत क्या है, उनकी क्वालिटीज क्या है, वो कैसे होने चाहिए, आपके शिया के अंदर कौन सी खुसूसियात होनी चाहिए। एक मरतबा बीबी ने कहा कि जो चार चीजों को करता होगा वो हमारा शिया है। कहा सबसे पहला, फातिमा जहरा कह रही है
सबसे पहला हमारा शिया तमाम वाजिबात पर अमल करता होगा, जितनी भी वाजिबात है, नमाज, रोजा, पर्दा, वालिदैन की खिदमत, जितनी भी वाजिबात है हम पर, खुम्स, हज, सारी वाजिबात पर अमल करता होगा। पहली निशानी, बहुत गौर से सुनना, याद रखना। बीबी ने कहा हमारे शिया की पहली निशानी यह है कि वो तमाम वाजिबात पर अमल करता होगा। दूसरा, बीबी ने कहा हमारा शिया तमाम गुनाहों से अपने आप को बचाता होगा, तमाम हराम काम से अपने आप को बचाता होगा। ये शिया की दूसरी निशानी बीबी बता रही है। फिर बीबी ने कहा तीसरी निशानी उसकी ये होगी कि वो हम अहले बैत से मोहब्बत करता होगा, हम अहले बैत की मोहब्बत होगी उसके दिल में, हमसे मोहब्बत करेगा और हमारे दोस्तों से मोहब्बत करेगा। और चौथा बीबी फरमा रही है कि हमारे शिया हमारे दुश्मनों से नफरत करते होंगे। जिसके अंदर ये चार चीजें पाई जाए वो हमारा शिया है। एक मर्तबा जो जौजा थी, वो औरत जो आई थी, वो बीबी से जवाब लेकर अपने घर गई। घर जाने के बाद अपने शौहर को बीबी ने जो बताया वो कहा, उसका शौहर रोने लगा, उसके शौहर के आंखों में आंसू आ गए। एक मर्तबा बीबी के पास वापस आई, वो औरत जो थी वो वापस आई, आकर कह रही है फातिमा जहरा, आपने जो चार निशानियां शियों की बताई, जब मैंने जाकर अपने शौहर से कहा तो मेरा शौहर रोने लगा और मेरे शौहर ने मुझे वापस आपके पास भेजा है। ये कहकर के जाओ बीबी से पूछ कर आओ कि बीबी, हम लोग आपने जो चार चीजें बताई उसमें से दो चीजें तो बराबर करते हैं, लेकिन दो चीजों में कभी हमसे गफलत हो जाती है बीबी। तब बीबी, क्या हम आपके शिया नहीं है? उस औरत ने कहा कि बीबी, मेरे शौहर ने कहा है कि बीबी आपसे और आपके दोस्तों से मोहब्बत तो अच्छे तरीके से कर लेते हैं, और बीबी हम आपके दुश्मनों से दुश्मनी भी रखते हैं, नफरत भी करते हैं, ये दो चीजें हम परफेक्टली करते हैं बीबी। लेकिन बीबी, कभी कभी हमसे कुछ वाजिबात छूट जाती है और कभी कभी बीबी हमसे कुछ हराम काम हो जाते हैं। बीबी ने क्या कहा था, जो चार चीजें करे वो हमारा शिया। लेकिन ये औरत पूछ रही है शहजादी से कि बीबी, आपसे और आपके दोस्तों से मोहब्बत तो करते हैं, आपके दुश्मनों से दुश्मनी भी रखते हैं, लेकिन जो पहली दो चीजें आपने बताई थी, तमाम वाजिबात पर अमल करता होगा, तमाम गुनाहों से अपने आप को बचाता होगा, इन दो चीजों में हमसे कभी कभी गफलत हो जाती है, तब भी क्या हम आपके शिया नहीं है?
सलवात बर मोहम्मद औरत कहती बीबी दो चीजें करते हैं दो चीजों में कभी गड़बड़ी हो जाती फिर बीबी मेरी शहजादी ने कहा कि जो चार चीजों को मेरी बताई हुई अमल करेगा वो हमारा शिया है जो दो चीजों को करता है दो चीजों में गड़बड़ी कर देता है वो हमारा शिया नहीं वो हमारा मुहिब है जितने लोग यहां बैठे हैं अपने अपने दिलों से पूछना कि बीबी ने चार चीजें बताई है तमाम वाजिबात पर अमल करने वाला तमाम हराम को छोड़ने वाला हमसे और हमारे दोस्तों से मोहब्बत करने वाला और हमारे दुश्मनों से दूर रहने वाला नफरत करने वाला ये हमारा शिया है अब आप खुद अपने नफ्स का जायजा ले कि क्या मैं इन चारों चीजों पर बराबर बराबर अमल करती हूं अगर आपका जवाब हाँ है कि हाँ हम सारी वाजिबात को अंजाम देते हैं परफेक्टली सारे गुनाहों से बचते हैं हम अहले बैत से मोहब्बत करते हैं अहले बैत के दुश्मनों से दूर है तो अल्हम्दुलिल्लाह हम शिया कहलाने के लायक है लेकिन अगर कहीं कुछ गड़बड़ी है वाजिबात में हराम से बचने में बीबी ने कह दिया वो हमारा शिया नहीं है वो हमारा मोहिब है अज़ीज़ान मोहतरम जब भी गुनाह करने का दिल हो ना ये सोच लेना कि ये गुनाह करने पर मैं बीबी की शिया नहीं बन पाऊंगी मैं बीबी की मोहिब के हद तक रह जाऊंगी कभी वाजिबात में सुस्ती महसूस हो कभी अपने वाजिबात को छोड़ने का दिल हो फौरन दिल में ये ख्याल ले आना कि इस वाजिबात को छोड़ दूंगी बीबी की शिया नहीं बन पाऊंगी बीबी की मोहिब तक रह जाऊंगी मैं अजीजान मोहतरम बीबी ने कह दिया वो हमारा शिया नहीं है अहले बैत अथार अलैहिस्सलाम की शिया तो जनाबे सलमान थे जनाबे अबू जर थे जो अहले बैत के हर हर इशारे पर अपनी जिंदगी को जीते थे जैसा अहले बैत चाहते थे वैसी उनकी जिंदगियां होती थी ये अहले बैत के शिया और अजीजान मोहतरम कोशिश करें अपने आप को अय्यामे फातिमा के जरिए से अपने आप को मुहिब के दर्जे से बुलंद करके शियाने अली के दर्जे पर लाने की कोशिश करें ये मजलिसें क्यों है हर साल अय्याम क्यों मनाए जाते हैं हर साल अय्यामे अजा क्यों मनाए जाते सवा दो महीने हर साल क्यों मनाए जाते इसीलिए ताकि हम अपने नफ्स का जायजा लें हम अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाएं गुनाहों के दलदल से अपने आप को निकाल कर फरमा बरदारी और इताअत की जिंदगी गुजार सके इसके लिए हर साल ये अय्याम मनाए जाते हैं तो अज़ीज़ान मोहतरम बीबी के शिया बनने की कोशिश करें आज एक ऐसी खातून का मुझे जिक्र करना है कि जो हकीकी मानों में अहले बैत की शिया कहलाए हकीकी मानों में जिन्होंने अहले बैत से मोहब्बत का हक अदा किया है अज़ीज़ान मोहतरम उस खातून का नाम है जनाबे उम्मे ऐमन सबने नाम सुना है ना जनाबे उम्मे ऐमन का कोई बता सकेगा कि जनाबे उम्मे ऐमन थी कौन कुछ भी आपको जनाबे उम्मे ऐमन के बारे में पता हो कौन थी जनाबे उम्मे ऐमन कुछ भी जो भी आपको मालूम हो जनाबे उम्मे ऐमन के बारे में कुछ तो मालूम होगा आपको जब नाम सुना है आप कह रहे हैं नाम सुना हुआ है तो ये भी तो सुना होगा कि क्या थी कौन थी कहां से आई थी कुछ तो पता होगा कौन थी जनाबे उम्मे ऐमन जनाबे फातिमा जहरा की कनीज माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शहजादी की कनीज थी शहजादी के साथ रहती थी जनाबे फिजा जनाबे उम्मे ऐमन ये सारी शहजादी की कनीजों के नाम है अजीजान मोहतरम जनाबे उम्मे ऐमन उस बीबी का नाम है कि जिसने बादे वफाते रसूल बीबी का बहुत बड़ा साथ दिया है कैसा साथ दिया बीबी का
कि जब बागे फिदक बीबी का जो हक था उसे जब जालिमों ने छीन लिया बीबी से, तो उम्मे ऐमन ही वो थी कि जिसने दरबार में जाकर गवाही दी थी। मालूम है ना सबको, तो क्यों नहीं बोले आप, बोलिए ताकि समझ में आए कि आप सुन रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है। जनाबे उम्मे ऐमन ने बीबी का बहुत बड़ा साथ दिया। मेरा कहना बहुत आसान है, आपका सुन लेना बहुत आसान है, मामूली बात नहीं है। जनाबे उम्मे ऐमन ने जो काम किया वो मामूली काम नहीं था। मदीने की हजारों औरतें जो काम नहीं कर सकी वो जनाबे उम्मे ऐमन ने कर दिखाया। बीबी को जब दरबार में बुलाया गया, बीबी जब दरबार में गई है अपना हक मांगने के लिए, तो बीबी ने अपने बच्चों को बतौरे गवाही पेश किया, बच्चों की गवाही रद्द कर दी गई। मौलाए कायनात को पेश किया, मौलाए कायनात की गवाही रद्द कर दी गई। जनाबे उम्मे ऐमन को पेश किया गया, ये कहकर जनाबे उम्मे ऐमन की गवाही रद्द कर दी गई कि उम्मे ऐमन एक औरत है। ये कानून है इस्लाम का कि अगर औरत गवाही दे तो दो औरतें मिलकर एक मर्द की गवाही मानी जाती है। लेकिन रसूल अल्लाह को पता था ये होने वाला है, इसलिए अल्लाह के रसूल ने कह दिया था अपनी जिंदगी में कि देखो जब भी उम्मे ऐमन गवाही देगी, उम्मे ऐमन की गवाही एक औरत नहीं दो औरतों के बराबर मानी जाएगी। ये अल्लाह के रसूल ने अपनी जिंदगी में कह दिया था, क्योंकि पता था कि ये जालिमीन मेरे बाद उम्मे ऐमन की गवाही को झुठलाएंगे। कह दिया था बोलेंगी एक जनाबे उम्मे ऐमन, लेकिन गिना जाएगा कि दो औरतों ने गवाही दी, एक मर्द की गवाही मानी जाएंगी। यानी इन्होंने दरबार में फकत जनाबे उम्मे ऐमन की गवाही को नहीं झुठलाया है, रसूल अल्लाह के कहने पर रसूल अल्लाह के कॉल को भी इन लोगों ने झुठला दिया। अल्लाह के रसूल ने कह दिया था दो गवाही मानी जाएंगी, इन्होंने कहा कि नहीं एक उम्मे ऐमन है, इनकी गवाही नहीं हम एक्सेप्ट कर सकते। सोचिए जिदाने मोहतरम, खुदा न करे पूरा शहर जिसके खिलाफ खड़ा हो और उसका अगर जाकर कोई साथ दे, बहुत बड़ी बात है। हर एक डरता है, पुलिस भी उसके खिलाफ, कोर्ट भी उसके खिलाफ, एक फैमिली है जो पूरा तनो तनहा है, कोई नहीं है उसका। ऐसे में अगर कोई जाकर उसका साथ दे, उसके हक में बोले, बहुत बड़ा खतरा है ये। जनाबे उम्मे ऐमन ने ये काम किया। जब पूरे मदीने वालों ने छोड़ दिया बीबी को, तब जनाबे उम्मे ऐमन बोली है कि नहीं, फिदक मेरी बीबी का हक है। ये होते हैं शिया, ये है हकीकी बीबी के शिया, कि जो ये फिक्र नहीं करते कि दुश्मन है, हर हाल में अहले बैत का साथ। अजीजाने मोहतरम, फिर खुदा ने रिवॉर्ड क्या दिया जनाबे उम्मे ऐमन को, इनाम क्या मिला परवरदिगार आलम की जानिब से? आखिरत का इनाम तो बाकी है, जन्नत के दरजात तो बाकी है, लेकिन जो अहले बैत का हकीकी चाहने वाला होता है, जो अहले बैत के लिए जीता है ना, परवरदिगार आलम दुनिया वालों को भी उसका अजर दिखाता है। क्या इनाम मिला जनाबे उम्मे ऐमन को? हमारे लिए ये बीबिया रोल मॉडल है। हम लोगों से जब कहते हैं ना फातिमा जहरा की सीरत सुनो, उस पर चलने की कोशिश करो, तो लोग ये बहाने बनाते हैं कि कहां बीबी, कहां हम, वो मासूमा, वो रसूल की बेटी, वो जन्नत की जन्नत की औरतों की सरदार, हम कहां और वो कहां। लोग ये एक्सक्यूज लेकर आते हैं, हम उन जैसे नहीं बन सकते। मैं कहूंगी ठीक है, अगर बीबी के जैसे नहीं बन सकते, उम्मे ऐमन जैसे तो बनकर दिखाओ, फिजा जैसे तो बनकर दिखाओ। अजीजान मोहतरम, तो जनाबे उम्मे ऐमन को खुदा ने क्या इनाम दिया? जब शहजादी की शहादत हो गई, बीबी की रहलत हो गई, उम्मे ऐमन कहती, ये पूरा वाकया आप बिहारुल अनवार अल्लामा मजलिसी के अंदर लिखते हैं, आप देख सकते हैं उसके अंदर। उम्मे ऐमन कहती है कि जब बीबी की शहादत हो गई, अब मुझे मदीने में सुकून मयसर नहीं था, बीबी के घर में मुझे चैन नहीं था। मैं जहां देखती थी बीबी से जुड़ी हुई जो भी चीज नजर आती थी, मुझे बीबी की याद आती थी। बीबी के घर में
मुझे बीबी की बड़ी याद सताती थी, मेरा चैन और सुकून रुखसत हो गया था। एक मरतबा उम्मे ऐमन ने कहा कि बस अब मुझे मदीने में नहीं रहना है, ये मदीना रहने के लायक नहीं रहा। बीबी न रही जहां पर बीबी पर ऐसा जुल्म हुआ, उन जुल्म को याद करती हूँ तो मैं जी नहीं पा रही हूँ। इसलिए उम्मे ऐमन ने एक मरतबा मदीने को छोड़ा। जब उम्मे ऐमन मदीने को छोड़कर जाने लगी है, अब आपको मालूम है वो अरबस्तान, न पानी की कोई फैसिलिटी, न ही कोई आश्रय का रास्ते में कोई सामान। उम्मे ऐमन एक मरतबा चलती जा रही है मदीने से निकलकर, रास्ते में उम्मे ऐमन को पानी का गलवा हुआ प्यास लगी। अब उम्मे ऐमन को जब प्यास लगी है, उस जमाने में इतने सारे कुएं, इतना सारा बंदोबस्त नहीं था पानी का, उम्मे ऐमन ने एक मरतबा नजरों को दौड़ाना शुरू किया, पानी खोजती रही, कहीं पानी नजर नहीं आया। यहां तक कि काफी वक्त गुजर गया इसी तरह धूप में, रेगिस्तान में पानी को तलाश करते करते। अब उम्मे ऐमन को महसूस हुआ कि अगर पानी न मिला तो मैं यहीं मर कर हलाक हो जाऊंगी। एक मौका आता है इंसान की जिंदगी में, ऐसा भी चिलचिलाती धूप हो, पानी की प्यास की शिद्दत बढ़ती चली जाए तो इंसान फिर सरवाइव नहीं कर सकता है। एक मरतबा उम्मे ऐमन ने आसमान की जानिब देखा, परवरदिगार आलम से कहा, खुदाया अना खादिमतो फातिमा जहरा, खुदा मैं फातिमा जहरा की खादिमा हूं। परवरदिगार उस बीबी की कनीज़ हूं खुदा, बस इतना कह रहा था उम्मे ऐमन का। अल्लामा मजलिसी लिखते हैं बिहारुल अनवार में कि आसमान से पानी की भरी हुई एक बाल्टी आई, डोल जिसे हम गुजराती में कहते हैं, पानी की बाल्टी नाजिल हुई। उम्मे ऐमन कहती है, मैंने उस बाल्टी से जब पानी पिया, जिंदगी में ऐसा खुशगवार पानी, ऐसा मीठा, ऐसा ठंडा पानी कभी मैंने नहीं पिया था। अब उसके बाद उम्मे ऐमन कहती है, मैंने वो पानी पिया, जिस्म में कुवत आई, मैं वहां से चली, मैं अपने जगह पर पहुंच गई। लोगों में ये चर्चे बढ़ने लगे कि उम्मे ऐमन को परवरदिगार आलम ने ये फजीलत दी कि अगर उम्मे ऐमन को प्यास लगी तो खुदा ने जन्नत से पानी भेजा उम्मे ऐमन को। एक मरतबा लोग आने लगे, पूछने लगे, क्या उम्मे ऐमन ये बात सही है? उम्मे ऐमन ने कहा, हाँ, सिर्फ इतना नहीं है कि खुदा ने वो पानी भेजा, उस पानी को पीने के बाद आज तक मुझे न प्यास लगी है न भूख लगी है। लोगों को ताज्जुब होता था कि उम्मे ऐमन ने एक मरतबा पानी पिया, न उसे भूख लग रही है न प्यास लग रही है। लोग उसे ऐसी चिलचिलाती धूप में काम के लिए भेजते थे, चिलचिलाती धूप में उम्मे ऐमन जाती, काम करके वापस आती, लोग इंतजार में होते थे कि अभी उम्मे ऐमन कहेंगी पानी दो मुझे प्यास लगी है। लेकिन लोग हैरान रह जाते थे, उम्मे ऐमन न खाना मांग रही है न पानी मांग रही है। कुछ वक्त नहीं, 7 सालों तक उम्मे ऐमन को न भूख लगी न प्यास लगी। यह है मर्तबा बीबी से मोहब्बत करने वालों का, बीबी से वफा करने वालों का यह मर्तबा है। 7 सालों तक न भूख लगी है न प्यास लगी है। अजीजाने मोहतरम, ये तो दुनिया वालों ने अपनी आंखों से देखा है। अजीजो, इससे भी बुलंद मर्तबा बता दूं आपको, क्या मिला उम्मे ऐमन को? जब हमारे जमाने के इमाम का जुहूर होगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व इमाम के लश्कर में 50 औरतें, आप सबको मालूम है, उन 50 औरतों में से 7 औरतों के नाम हमारे छठे इमाम ने बता दिए हैं। बहुत सारे लोग हो गए यहाँ पर जिनको शायद मालूम होगा, जिनको नहीं मालूम वो जान ले कि 7 औरतें ऐसी है तारीख में जो गुजर चुकी है, जिनके नाम हमारे छठे इमाम ने बता दिए हैं कि ये औरतें मेरे बेटे के लश्कर में शामिल हो चुकी है। उसमें से एक जनाब उम्मे ऐमन का नाम है। इमाम जमाना के लश्कर में उम्मे ऐमन
50 औरतों में से एक औरत बनकर आएगी। अजीजान मोहतरम, ये रिवॉर्ड है, ये मर्तबा है खुदावंद आलम की जानिब से बीवी के चाहने वालों के लिए, बीवी पर अपनी जिंदगी को कुर्बान करने वालों के लिए। तो अजीजान मोहतरम, सिर्फ जबान से न कहो बीबी हम आपके चाहने वाले, कुछ करो जिंदगी में ऐसा कि बीबी खुद कहे हाँ तू मेरी कनीज। ये तो बड़ा आसान है कि मैं जिंदगी भर कहती रहूं बीबी मैं आपकी कनीज, बीबी मैं आपकी चाहने वाली, लेकिन जिंदगी में कुछ ऐसा करो कि पलट कर बीबी आपसे कह दे हाँ तू मेरी चाहने वाली है। इताअत की मंजिल पर आओ, बीवी चाहती है वैसी जिंदगी गुजारने की कोशिश करो, तब हमारी जिंदगियां कामयाब है। अजीजाने मोहतरम, फातिमा जहरा बड़ी अजीम बीबी का नाम है। बस आखिरी एक वाक्या और रबते मसाहिब। अजीजाने मोहतरम, मैं मुसलसल 2 दिनों से, और आज तीसरी मजलिस है, मैंने दोनों दिन यही कहा कि बीबी का मर्तबा इतना बुलंद है कि खुदावंद आलम बीबी के वास्ते से मांगी हुई दुआ को रद्द नहीं करता है। इमामों ने बीबी के वसीले से दुआएं मांगी है, बहुत सारे वाक्यात है इमामों के भी कि इमाम जो है वो अपनी जद्दा के नाम से दुआ मांगते थे। अजीजाने मोहतरम, एक वाक्या कि किस तरह से बीबी हमारे लिए तवस्सुल का जरिया है, वो मोहब्बत हो, वो अकीदत हो आपके दिल में, इंशाल्लाह आप देखेंगे कि कैसे बीबी का तवस्सुल आपकी जिंदगी को बदल देता है। चंद साल पहले का ये वाक्या है, बहुत पुराना वाक्या नहीं है। इमाम अली का हरम नजफ अशरफ, परवरदिगार आलम अल्लाहुम्मा सल्ली मोहम्मद, परवरदिगार आलम हम सबको जल्द से जल्द नजफ अशरफ की ज्यारत का शरफ अता कर, तमाम मुकद्दस मजारात की ज्यारत का शरफ खुदा हमें सबको जल्द से जल्द अता करे। इमाम के हरम में कुछ उलमा दफन है, तकरीबन हर इमाम के हरम में कुछ न कुछ आलिमों को दफन किया गया है। जब आपको खुदा ये शरफ दे ज्यारतों पर जाने का, तो सिर्फ ये ना हो कि हमने इमाम की ज्यारत पढ़ी, ये नमाज पढ़ ली, ये दुआ पढ़ ली, नहीं, मारिफत हासिल करो वहां जाकर, पहचानो कि क्या है ये, कहां आई हूं मैं, कौन दफन है यहां पर, इनकी जिंदगियां कैसी थी। अजीजान मोहतरम, इन उलमाओं की जिंदगियां भी जानने जैसी होती है, तब इनको ये शरफ मिलता है कि इनको इमाम के हरम में जगह मिली है। इमाम अली के हरम में जो मर्दों का डिपार्टमेंट है, हमारे औरतों में तो ये नहीं है ये कब्र, मर्दों के जो साइड है मर्दों की, उस तरफ एक कब्र है एक आलिम की, आलिमदीन का नाम है सैयद नसरुल्लाह, ये आलिमदीन इमाम के हरम में दफन है। सैयद नसरुल्लाह बहुत बड़े आलिम, अपने दौर के मुज्तहिद थे, जैसे हमारे आयतुल्ला सिस्तानी है वैसे ही अपने दौर के सैयद नसरुल्लाह मुज्तहिद थे। सैयद नसरुल्लाह कहते हैं कि एक दिन एक शख्स मेरे पास आया, आने के बाद उसने कहा कि आगा आप मुज्तहिद हैं, और क्योंकि आप इतने बड़े आलिम हैं मेरा एक प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझे चाहिए, आप मेरी हेल्प कर दें। आगा ने कहा बताओ क्या प्रॉब्लम है, अगर मैं हेल्प कर सकूंगा तो मैं 100% तुम्हारी मदद करूंगा। सैयद नसरुल्लाह से वो आकर कहता है शख्स के आगा मैंने एक शख्स को कुछ पैसे उधार दिए थे, कुछ कर्ज दिया था, पैसे दिए थे, अब वो शख्स मेरे पैसे मुझे वापस किए बिना मर गया है, इस दुनिया से चला गया, वो पैसे मुझे उसने वापस नहीं दिए, वो चला गया इस दुनिया से, अब वो जो पैसे हैं मेरे जो मैंने कर्ज दिया था, वो पैसे मैं उसकी जौजा से मांग रहा हूं उसके घर जाकर,
कि तेरे शौहर ने मेरे पास से इतने इतने पैसे लिए थे, तू मुझे वो पैसे वापस कर दे। लेकिन उसकी जौजा जो है वो मुझे पैसे देने से मना कर रही है। और ये कहकर उस शख्स ने अपनी जेब से एक रिसीप्ट निकाली, सैयद नसरुल्लाह के हाथ में रखी। सैयद देखो ये रिसीप्ट है, रिसीप्ट मतलब गुजराती में जिसे पौच कहते हैं, पौच समझते ना। रिसीप्ट दिखाई, देखो इसके अंदर लिखा है सैयद कि मैंने फला तारीख को इतनी इतनी रकम, इतना पैसा फला मरने वाले को दिया था। सैयद ने चेक किया, सही है, रिसीप्ट है, रिसीप्ट बोल रही है कि इतना पैसा तुमने उसको दिया है। एक मरतबा सैयद ने कहा कि देखो ये मामला कोर्ट कचहरी का मामला है, तुम हमारे जो चीफ जस्टिस है उसके पास जाओ, उससे बात करो, वो बहुत नेक और मुत्तकी इंसान है, वो तुम्हारी 100% मदद करेगा। वो आने वाला शख्स कहता है आगा मैं जाकर आया, उनका जो उस शहर का जो चीफ जस्टिस था उसका नाम था आगाए लबासानी, कहा कि आगाए लबासानी के पास मैं जाकर आया। तो कहा क्या हुआ, कहा कि आगाए लबासानी ने मेरी मदद करने से मना कर दिया, इसीलिए मैं आपके पास आया कि आप प्लीज चलिए आगाए लबासानी से रिक्वेस्ट कीजिए कि मेरा ये मामला सॉर्ट आउट करवा दे और मुझे उस बेवा से मेरे जो पैसे निकलते हैं वो मुझे दिलवा दे। सैयद नसरुल्लाह ने कहा ठीक है चलो, मुझे ताज्जुब हो रहा है कि आगाए लबासानी क्यों मना कर रहे। अब सैयद नसरुल्लाह उस शख्स के साथ आगाए लबासानी जो उस शहर का चीफ जस्टिस था उसके पास आए। सैयद ने सारी बात बताई कि इसकी शिकायत है कि आप जो है उसके लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। आगाए लबासानी ने कहा सैयद मैं आपका बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, आप हमारे मर्जा है, मैं बहुत ज्यादा आपका एहतराम करता हूँ, लेकिन मैं आपको दस्ता बस्ता अर्ज कर रहा हूँ कि मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं इस शख्स की कोई हेल्प नहीं कर सकता। कहा क्यों नहीं हेल्प कर सकते। आगाए लबासानी कहते इसलिए कि ये शख्स झूठा है। कहा कैसे झूठा है, इसके पास रिसीप्ट है जिसके अंदर लिखा हुआ है कि इसने इतने पैसे उस मरहूम को दिए थे। कहा आगा 100% इसके पास रिसीप्ट है, रिसीप्ट बोल रही है कि ये पैसा दिया है। लेकिन आगा जब मैं उस मरहूम की बेवा के पास इस मामले को लेकर गया तो उस बेवा ने मुझसे ये कहा कि आगाए लबासानी मेरे शौहर ने अपनी जिंदगी में इसका एक एक पैसा उसको वापस कर दिया है। कहा अच्छा ऐसी बात है, तो उस औरत से कहो कि जब पैसा उसके शौहर ने इसको दे दिया है तो वो भी रिसीप्ट दे दे। होती है ना, दोनों जाने से रिसीप्ट होती है, जब इसके पास रिसीप्ट है कि इसने पैसे दिए हैं तो जब उसने पैसे वापस लौटाए हैं तो उसकी भी कोई रिसीप्ट होगी, इसने दी होगी कि हाँ तुम्हारे पैसे वापस आ गए, खत्म मामला। कहा कि आगा मैंने उस बेवा से कहा कि अगर तुम्हारे शौहर ने पैसे दे दिए हैं तो रिसीप्ट दे दो, मामला खत्म हो जाएगा, मैं रिसीप्ट दे दूंगा उसको। कहा उसकी बेवा ने मुझसे कहा कि आगा वो रिसीप्ट मेरे शौहर ने कहीं रख दी है, मेरा शौहर तो नहीं है, वो तो चला गया इस दुनिया से, मुझे नहीं मालूम कि वो रिसीप्ट कहाँ रखी हुई है। लेकिन आगा मैं सच कह रही हूँ, मेरे शौहर ने इसकी एक एक पाई वापस कर दी है। कहा कैसी बात है। कहा कि हाँ आगा, इसलिए मैं उस बेवा को बहुत अच्छे से जानता हूँ, वो फैमिली बहुत नेक है, वो मरहूम जो हो गया उसका खानदान बहुत अच्छा है, वो लोग नेक और मुत्तकी इंसान है, वो कभी झूठ नहीं बोल सकते हैं आगा, इसलिए माफ करना आगा नसरुल्लाह, मैं इसकी कोई मदद नहीं करूंगा क्योंकि ये शख्स झूठ बोल रहा है। एक मरतबा सैयद नसरुल्लाह ने उस शख्स से कहा कि भाई मुझसे जितना हो सकता था मैंने तेरे लिए किया, लेकिन इससे आगे मैं कुछ नहीं कर सकता। ये कहकर सैयद नसरुल्लाह अपने घर वापस चले गए। 4-5 दिन नहीं हुए थे, आगाए लबासानी चीफ जस्टिस सैयद नसरुल्लाह के पास आए। कहा कि आगा मैं कहता था ना आपसे कि वो शख्स जो शिकायत लेकर आ रहा है वो खुद झूठा है। कहा कि अच्छा, कहा कि कैसे पता चला, कैसे प्रूफ हुआ कि वो झूठ बोल रहा है। कहा कि आगा देखो ये रिसीप्ट मिल गई उस औरत को, वो बेवा ने आज सुबह सुबह मुझे ये रिसीप्ट ला कर दे दी है जिसके अंदर लिखा हुआ है कि उसके शौहर ने एक एक पाई इसको वापस कर दी है।
सैयद नसरुल्लाह ने रिसीप को देखा, खुश हो गए, चलो अच्छा हुआ उस बेवा को अपनी रिसीप जो मिल गई। एक मर्तबा लेकिन सैयद ने कहा कि वो औरत तो कहती थी मेरे शौहर ने रिसीप रखी है, तो उसे मिले कैसे, शौहर तो मर चुका है। कहा कि आओ उसके घर चलते। सैयद नसरुल्लाह आगा अलाबाद सानी दोनों उस बेवा के घर गए। क्या आलम आलम देख रहे, घर का बिल्कुल घर की हालत खराब है। बेवा आई, बड़े इज्जत और एहतराम से दोनों को बिठाया, कहा था क्या बात है। कहा कि देखो तुम्हारा सारा मामला मुझे पता चला। कहा कि रिसीप्ट मिली कैसे। अब ये बेवा बयान कर रही है कि आगा मेरे शौहर के इंतकाल के बाद उस शख्स ने हमें परेशान करना शुरू कर दिया। मेरे शौहर का इंतकाल सडन हो गया, अचानक हो गया। हमारे पास ना कोई बैंक बैलेंस है, ना कोई पैसा था। मैंने घर की चीजों को बेच बेच कर गुजारा करना शुरू किया। उसमें ये रोज आता, आकर सोसाइटी वालों के सामने, मोहल्ले के सामने बेइज्जती करके जाता, पैसे दो पैसे दो। मुझे तो मालूम था मेरे शौहर ने पैसे लौटा दिए हैं, लेकिन प्रूफ नहीं था मेरे पास। आगा रोज आता, मेरी मजबूरी का फायदा उठाता। आगा हम बड़े इज्जतदार लोग हैं सोसाइटी में, हमारे पास भले पैसा नहीं है लेकिन हमारी एक इज्जत है, एक रुतबा है सोसाइटी में। रोजाना एक बेवा के घर पे कोई आकर शोर गुल करी अच्छी बात नहीं होती है। कहा कि आगा मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी, क्या करूं, पूरा घर छान मारा, कहीं रिसीप्ट नहीं मिल रही थी। एक तो गुर्बत, पैसे होते तो मैं दूसरी मर्तबा भी उसको देकर अपना मामला खत्म कर देती, लेकिन आगा मेरे खाने के लिए पैसे नहीं थे, मैं उसको दूसरी मर्तबा कैसे पैसे देती। कहा कि आगा बहुत जब परेशान हो गई। आगा मैंने किसी मजलिस में सुना था, आप ही की तरह किसी आलिम ने मजलिस में पढ़ा था कि जब ऐसी कोई परेशानी आए कि जिस परेशानी का आपको हल नजर ना आए। अब ये बेवा की परेशानी तो ऐसी ही थी ना, कोई हल नहीं था उसके पास। ये कह रही कि आगा मैंने आप ही की तरह एक आलिम की मजलिस में सुना था कि कोई ऐसी परेशानी हो जिसका आपके पास कोई हल ना हो, सारे रास्ते बंद हो गए हो। 135 मरतबा या जहरा पढ़ना, 135 टाइम्स। 135 इसलिए कि या जहरा के अदद है 135, 135 या जहरा। कहा आगा मैंने सुना था कभी ये, मैंने एक मरतबा या जहरा का अमल शुरू किया। या जहरा 135 टाइम्स पढ़ा, 3 दिन मैंने ये अमल किया। ये अमल का कोई टाइम नहीं है, इतने दिन आपकी हाजत जब तक पूरी नहीं हो आप वह पढ़ते रहे। इस औरत का 3 दिन में मामला खत्म हो गया। ये कहती आगा 3 दिन मैंने ये अमल पढ़ा, तीसरा दिन खत्म हुआ, रात हुई, मैं जब सोई हूं मेरा शौहर मेरे ख्वाब में आया। मेरे शौहर जब ख्वाब में आया है, मैंने कुछ नहीं पूछा उससे, क्या हुआ कब्र में, क्या हुआ मरते वक्त, कुछ भी नहीं पूछा। मैंने एक ही सवाल किया, ये बताओ वो रिसीप्ट कहाँ रखी है। रोज आता है वो, परेशान करता है, हमारी इज्जत पर बात बनी हुई है। मैंने सिर्फ एक ही सवाल किया कि रिसीप्ट कहाँ है मुझे बताओ। एक मर्तबा उसने कहा कि मैं वही बताने के लिए आया हूँ, जब तुमने या जहरा का अमल शुरू किया, रसूल की बेटी मेरे पास आई और मुझसे कहा कि जाओ तुम्हारी जौजा परेशान है, उसको तुम्हारी जरूरत है, बीबी ने मुझे भेजा है। सोचिए जिजाने मोहतरम कितनी बड़ी बात है ये, फातिमा जहरा भेज रही है। एक मर्तबा ये कहता है कि देखो मेरे जाने के बाद तुमने जो घर का सामान बेचना शुरू किया ना, उसके अंदर मेरी एक किताब थी, उस किताब के फला नंबर के पेज में मैंने वो रिसीप्ट रखी है, लेकिन बदकिस्मती से वो किताब भी तुमने बेच दी है, अब वो किताब भी तुम्हारे घर में नहीं है। कहा अब क्या, परेशान मत हो, मैं एड्रेस बताता हूँ तुझे। आने वाले मरहूम शोहर ने ख्वाब में एड्रेस बताया कि ये किताब जब तुमने बेच दी है तो हमारे शहर के फला जगह पर फला इंसान रहता है, उसने वो किताब खरीदी है। कल सुबह जाना
उस शख्स के घर जाकर अपना माजरा बयान करना और उससे कहना कि तुम्हारे घर में जो किताब वो फला जगह पर रखी हुई है उसके फला पेज पर मेरी रिसीप्ट है, मुझे सिर्फ वो रिसीप्ट चाहिए। इतना कहकर शौहर चला गया। ये बेवा कहती है सुबह नमोदार हुई, जल्दी से गई एड्रेस पर, जाकर उसको कहा कि देखो मुझे तुम्हारी किताब नहीं चाहिए, वो किताब तो मैंने बेच दी है तुम्हें, सिर्फ तुम्हारी लाइब्रेरी में फला नंबर की जगह पर ये किताब जो रखी हुई है उसके फला नंबर के पेज पर मेरी रिसीप्ट है, सिर्फ मुझे वो रिसीप्ट दे दो। वो शख्स ने कहा कोई प्रॉब्लम नहीं, रिसीप्ट है लेकर चले जाओ। वो गया, किताब लेकर आया, उसने जैसे ही वो पेज खोला उसके अंदर रिसीप्ट मिली। कहा जैसे ही मुझे ये रिसीप्ट मिली मैंने लाकर हमारे चीफ जस्टिस आगा लबा सानी को दे दी कि देखो आगा मैं ना कहती थी, मेरे शौहर ने सारा पैसा दे दिया है, ये शख्स मेरी मजबूरी का फायदा उठाकर मुझे परेशान कर रहा है। अजीजान मोहतरम, ये है बीबी का करम अपने चाहने वालों पर। अजीजो, कोई हार्ड चीज, कोई टफ चीज नहीं है ये, सिर्फ 135 टाइम्स या जहरा। परवरदिगार आलम को या जहरा के नाम से बड़ी मोहब्बत है। आपके दिल में वो मोहब्बत हो, वो मारिफत हो बीबी की, आप खुद देखेंगे कि कैसे इस बीबी के नाम के वसीले से आपकी दुआ कबूल हो गई। इंशाल्लाह कोई परेशानी आए, हाजत हो, मुसीबत आए, मोहब्बत और यकीन के साथ बीबी का ये अमल करना, इंशाल्लाह परवरदिगार आलम आपकी जिंदगी के रास्तों को आसान बनाएगा। बस अज़ीज़ान मोहतरम, क्योंकि शबे शहादत फातिमा जहरा करीब है, दो रिवायत बीबी की शहादत की, एक 75 दिन बादे वफाते रसूल, रसूल की शहादत के 75 दिन बाद बीबी इस दुनिया से गई, और दूसरी रिवायत के मुताबिक बीबी 90 दिन के बाद इस दुनिया से रहनत कर गई। अगर 75 दिन वाली रिवायत मानी जाए तो कल का दिन है, और 90 दिन वाली रिवायत है वो 3 जमादिल आखिर है। अज़ीज़ान मोहतरम, उल्मा ने कहा कि दोनों रिवायतें मनाई जाए ताकि ज्यादा से ज्यादा बीबी के मसायब हम सुन सके, बीबी का अनुभव कर सके। एक या दो दिन में हम बीबी के कौन से मसायब सुन पाएंगे? ज्यादा ऐसे मसायब है बीबी के कि उल्मा कहते करबला में जो मसायब नहीं हुए वो मदीने में बीबी पर हो गए। सुनोगे ज्यादा जो
Thank you.
لعنة الله إلى القوم الظالمين إنا لله وإنا إليه راجعون آنکھوں میں آنسو ہے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دے پروردگار بیوی کی فرش پر بیٹھے ہیں خدا بیوی کے غم میں آنکھ سے آنسو بہ رہے ہیں پروردگار شب شہادت بیوی قریب ہے پروردگار دعا ہے تجھ سے ان تمام مظالم کے انتقام کے لیے تیری آخری حجت بقیت العظم امام زمانوں کے ظہور میں تاجیل فرما ہمیں اسے زیر بسر کرنے کی توفیق عطا کر جس سے اس زمانے کے امام ہم سے راضی ہو جائے